मेरे हाथ उसके हाथों के कंगन हो जाएं मेरे हाथ उसके हाथों के कंगन हो जाएं वो गंगा मैयम ना दोनो संगम हो जाएं मेरे हाथ उसके हाथों के कंगन हो जाएं वो गंगा मैयम ना दोनो संगम हो जाएं पल दो पल का इस्क ना हो मुझे गर हो तो साथ जन्मों का बंधन हो जाए और एक है कि षेर है कि वो मुझे नहीं समझती, मेरा किर्दार नहीं समझती बरी मासूम है यार वो, मेरा प्यार नहीं समझती कई सपनों में एक उसका भी ख्वाब आ रहा है कई सपनों में एक उसका भी ख्वाब आ रहा है नए लोगों के बीच पुराना इसक याद आ रहा है और एक गजल है कि यूँ खिरकी पर बाल सुखाया ना करो कोई मुसाफिर मन्जिल से भटक जाएगा मेरे हाथों में कोई जाम ना दो दर्द आखों से मेरी छलक जाएगा बागों में तुम यू ना जाया करो गुलसन खुसबू से तुम्हारी महक जाएगा सारे तितली भवरे तुम्हारे संग जाएगे मेरा गुलिस्ता सुना पर जाएगा और आगे एक से रही जो भटका है उसके लिए दर बदर जो भटका है उसके लिए दर बदर उसके सीवा किसके दर जाएगा इसक में आतिस्दान सा जलने दो उसे सुबह होगा तो लोट खुद घर आएगा और एक पताया कि लॉकडाउन के पहले प्रेम हुआ था तो उस पे लिखाया कि कैसे हुआ और कैसे खतम हुआ वो आती थी वो जाती थी मेरे मन हिदे को भाती थी मैं गली गली में मधुकर था वो मधुबाला कहलाती थी मैं आहत हुआ वो पीर हुई मेरी सकती समय सब छीर हुई मैं आहद हुआ वो पीर हुई मेरी सकती समय सब छीर हुई एक मिलन संभवना हुआ जाने कैसी तकदीर हुई मैं मधुबन मधुबन भटका हूँ इक वादे पे ही अटका हूँ प्रेम में अक्तर होता है कि हम लोग खुद से ही वादा कर लेते हैं कि उनके सिवा किसी और के नहीं होंगे तो यह है कि मैं मधुबन, मधुबन भटका हूँ, एक वादे पे ही अटका हूँ तेरे प्रेम भाव सब संचित हैं, जैसे मैं कोई मटका हूँ लगता है सबको सुधर गया, तो लगता है सबको सुधर गया, हानसा प्रेम का उतर गया मैं भी तो उरना चाहता था, लेकिन पर मेरा कुदर गया, मैं जंगल जंगल भ्रमर किया, और कुछ अच्छे करम किया मैं गमों से अभी तो निकला था, जैसे तब कोई स्रमर किया, फिर कष्टो ने जकर लिया, मैं खुद से ही जगर लिया, अंतर मन की किसी सक्ती ने हाथ मेरा पकर लिया, मैं गमों के संग चला, गिरते उठते बे धंग चला, मैं गमों के संग चला गिरते उठते बे धंग चला था मैं मुझे में ही सिमट रहा मैं करने खुद से जंग चला मैंने इक नया आगाज किया कष्टो को आत्म साथ किया हैं कई दाग अभी मुझे पे भी पर अंतरमन बे दाग किया मैंने ये इसनती लेख लिखा अपने अंतरमन का द्वेश लिखा अपने टूटे बिखरे इसक का यही अंतिम आउसेश लिखा जन्यवाद